दोस्तों, यह लड़का दौड़ते हुए आता है और इस पुलिस वाली की मांग को भर देता है और भागने लगता है। फिर पुलिस वाली भी उसके पीछे भागने लगती है और मैडम उसके पास पहुंचकर उसे रोककर एक चांटा मारती है। फिर बोलती है, बता तूने मेरा मांग क्यों भरा है, नहीं तो मैं तुझे आज शूट कर दूंगी। लड़का डर के मारे मैडम को सब कुछ बता देता है। बोलता है कि यहाँ से कुछ दूरी पर दो आदमी एक बच्चे को किडनैप कर उसे बेचने के लिए ले जा रहा है। मैडम, आप उस बच्चे की जान को बचा लीजिए। मैडम को लड़के के ऊपर विश्वास नहीं होता है और बोलती है, अगर यह बात झूठ निकला तो तुझे आज पक्का शूट कर दूंगी। आगे जो हुआ उसे देखकर आप चौंक जाएंगे। तभी पुलिस वाली उस जगह पर पहुंचती है और चोर से बच्चे की जान बचा लेती है और चोर को थाने लेकर चली जाती है।